एक पेड़ पर एक नन्ही चिड़िया रहती थी। वह रोज आसमान को देखकर कहती, काश मैं सबसे ऊंचा उड़ पाती। एक दिन उसने डर को छोड़कर पंख फैलाए और उड़ने की कोशिश की। वह थोड़ी गिर गई, फिर उठी, फिर कोशिश की। धीरे धीरे वह उड़ने लगी। चिड़िया खुश होकर बोली, कोशिश करने से ही सपने पूरे होते हैं। सीख, जो हार नहीं मानता वही आगे बढ़ता है।